बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एग्री एंड लाइफस्टॉक इन्फो। आज की एक छोटी सी वीडियो आपसे शेयर करने लगे हैं कि आम जो बड़ी बकरी होती है उनके तो तकरीबन हर किसी को पता चल जाता है कि वो हीट पे आई हुई है, क्योंकि आजकल ब्रीडिंग सीज़न भी चल रहा है तो आजकल बकरियां हीट पे आ रही हैं। लेकिन हमारी जो आज की वीडियो इसमें हम आपको ये बताएंगे कि जो पहलन पाठ होती है, जिसने पहली दफ़ा क्रॉस होना होता है, उसकी क्या निशानी है, कैसे पता चलेगा कि वो हीट में आई है, वो आज आपसे शेयर करेंगे। उसकी सबसे एक मेन निशानी तो ये है कि वो अपनी दुम को हिलाएगी बार बार। वो तो आम नॉर्मल बकरियां भी ऐसे ही करती हैं, दुम को हिलाती हैं। तो एक निशानी इसकी ये होगी, दुम को हिलाएगी। दूसरी निशानी जो बड़ी बकरी की होती है वो होती है कि वो अपनी वो पेशाब वाली जगह से वो सफ़ेद कलर का पानी सा निकालती है। उससे भी हमें पता चल जाता है, और वो बोलती भी है, ज़्यादा बोलती है, इसलिए पता चल जाता है कि बकरी हीट पे आई हुई है। लेकिन जो पहली पार्ट है, इसकी निशानी एक तो ये होगी कि ये दुम हिलाती है। दूसरी निशानी इसकी ये होगी कि इसकी जो पेशाब वाली जगह होगी वो पहले से ज़्यादा सुर्ख हो जाएगी, रेड कलर की हो जाएगी, और उसमें स्वेलिंग भी होगी, सूज जाएगी, मतलब सूजन होगी उस जगह पे। तो उससे हमें, क्योंकि जो पैलन पॉट होती है ये वो वाइट सा पानी अक्सर नहीं निकालती, क्योंकि पैलन होती है, इसलिए इसका इतना पता नहीं चलता कि बकरी हीट पे आई है या नहीं आई। हमें नहीं पता चलता, हम उसी बड़ी बकरी के हिसाब से ही रहते हैं कि वो वाइट पानी निकालेगी तो फिर हमें पता चलेगा कि हीट पे है। तो आज ये हमारे पास एक पाठ है, ये हीट पे आई हुई है। इसकी ये सुबह एक दफ़ा क्रॉस होगी, अब शाम को फिर एक दफ़ा ब्रीडर से क्रॉस करवाएंगे इसे। इसकी निशानी यही थी। एक ये बोल तो इतना नहीं रही थी, क्योंकि जब ब्रीडर बकरियों के बीच में होता है बकरियां कम ही बोलती हैं, वो ब्रीडर को खुद ही पता चल जाता है, तो वो उसे क्रॉस कर देता है। तो एक इसकी ये निशानी होती है कि वो बार बार दुम हिलाती है। दूसरी इसकी वो निशानी आपको बताई जो मेन है, कि उसके पेशाब वाली जगह पे स्वेलिंग होगी और वो रेड कलर की हुई होगी। हम आपको इधर इस दिखाते भी हैं, ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पैलन पॉट है, ये हीट पे आई हुई है। तो ये रेड कलर की भी और स्वेलिंग वगैरह भी हुई है इस जगह पे। इससे हमें ये कंफर्म हो जाता है कि बकरी हीट पे आई है। हमें इसे हीट पे जब आया, इसे उससे तकरीबन 3-4 घंटे बाद क्रॉस करवाना चाहिए, क्योंकि इसका हीटिंग टाइम तकरीबन 24 से 36 घंटे का होता है। इसलिए फ़ौरन क्रॉस नहीं करवानी चाहिए, 3-4 घंटे बाद करवानी। तकरीबन 3 दफ़ा क्रॉस करवानी चाहिए, 2 या 3 दफ़ा तो लाजमी करवानी चाहिए। तो इस तरह जो पट है उसकी हम निशानियाँ से पता चल जाता है कि वो हीट पे आई है। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।